आज अपने यहाँ पे फैंसी ड्रेस कंपटीशन एंड हाउसी होने वाला है भाई, तो मज़ा आ जाएगा खेलने में तो आज। तो गेम यहाँ पे शुरू हो चुका है। नंबर 87। अभी अपना एक भी नंबर कटा नहीं है। मेरा भाई ने नई कार ली। ओ आ बाबू आ। सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अभी है शाम के 5 बजे है। एक्चुअली आज सुबह तो इतनी ज़बरदस्त ज़ोरों से बारिश हुई थी ना, सुबह 7 बजे। Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of... जब मैं उठा था आज थोड़ा लेट उठा, तो क्योंकि वीडियो एडिट उतना बहुत ज़्यादा करना नहीं रहा, फिर भी मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। आज ऑफिस का काम ख़त्म करने में भी टाइम लग गया, वहाँ पे 2 या 3 घंटे लग गए ऑफिस में। फिर ऑफिस से घर पे आके मुझे यहाँ पे एडिट करने में 2-3 घंटे लग गए, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। अभी और एक वीडियो एडिट करना बाकी है। तो मैंने पहले ही बोला था कि पहले गणेश जी का वीडियो आएगा, उसके बाद मेरा व्लॉग आएगा। तो मैं अभी व्लॉग एडिट करके ही बैठ चुका हूँ, अभी अपलोड कर भी दिया है और आ जाएगा 7 बजे। आपके लिए तो कल आ गया होगा ऑलरेडी, आप लोगों ने शायद देख भी लिया होगा। तो अगर गणेश जी का अभी तक वीडियो नहीं देखा है, अगर आप जाने के लिए सोच रहे हो, अगर नहीं भी जा सकते हो, तो राइट साइड पे ऊपर आई बटन है, वहाँ पे टैप करके देख लो। पहले ये व्लॉग पूरा का पूरा देखना, उसके बाद जाके देखो भाई, आराम से देखो, क्या जल्दी है भाई साहब। 164.8 विकेट, 19.3। चलते हैं नीचे भाई। इंडिया 170 के आसपास हो गए रन। आज अपने यहाँ पे फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन एंड हाउसी होने वाला है भाई, तो मज़ा आ जाएगा खेलने में तो आज। Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make, I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la. क्या बनता है यार? पानी है, बच्चों की विशेष पूरी करती है। 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah. भाई अपन इसके लिए खड़े हुए थे, फौजी के लिए, तो अपने हाथ में आ गए, अभी खेलेंगे। ओए माधव, आज 10 रुपया नहीं है ना, वो 10 रुपया वो पहन आपने। ओए सुरभि, मैं 10 रुपया देता हूँ, आप मुझे पहन दो। कर लो वेल, टिकट नहीं बात नहीं कर, टिकट પછી पहन ना, 10 रुपया तने रोकना अपन ने कैश, तो पहन लो। भाई साहब यहाँ पे काफ़ी लोगों के पास पेन नहीं है, तो ऐसा ही खेल रहे हैं। अपनी तो पेन है, अपने तो बैग में रखते हैं, तो अपने पास पेन है और खेलते हैं। काफ़ी लोग ऐसे ही बैठे हुए पेन के बिना। जो भी उधर कॉर्नर में खेल रहे हैं, मैं बोल रही हूँ वापस से इधर बीच में आ जाइए, मेरे को वहाँ पे कुछ नहीं दिखेगा। तो गेम यहाँ पे शुरू हो चुका है। नंबर 87। अभी अपना एक भी नंबर कटा नहीं है, 5-6 नंबर चले गए हैं। सबके सारे नंबर कटे यहाँ पे, ये जो भी मैंने अभी तक बोले वो कट हुए। अभी के हाथ में 60 इंग्लिश में લખેલું એટલે લેટ હતો ને, કે ગુજરાતીમાં હતો તો થઈ જતો। આજે આ લોકોનો ગુજરાતીમાં જ થાય। इतने सारे नंबर हो गए मेरे, देखो 5 ही नंबर कटे। इतने सारे नंबर अभी अंदर है, अभी आएगा। अरे पर ये तो देखो सिर्फ 5 अर्ली 5 का मैं लेने आया, जो बाकी का माल है वो निकाल के दे दे। निकालना नहीं है, निकालना नहीं है। बहुत 75
फुल हाउस का कॉल आ गया है। 47, 55, 90। चलो भाभी के पति उनको 4 रुपए दिए जाते हैं। चलो पान खावा। फुल हाउस के नाम के पीयूष भाई 10 रुपया बने। की तरफ भाई गेम खत्म, पैसा हजम, हम हार चुके हैं, कोई बात नहीं, देख लेंगे दूसरी बार। और चिंतन का कॉल आया है कुछ सरप्राइज देने के लिए, देखते हैं। कार लेके आया। ओ भाई साहब, अपना भाई ने नई कार ली। वाह बाबू वाह। Congratulations. आज पार्टी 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 जोर मच है। क्या रही थी? तो भाई आनी હું વાત કરે સાચે તમલ का જોરદાર બહુ મોટા જોરદાર શોખ આપે ચાલ ભાઈ મળીએ કાલે મળીએ હા ચોક્કસ બાય બાય चलो भाई राउंड ले लिया, मज़ा आ गई। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर अच्छा लगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट ज़रूर कर देना। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर, सी यू टुमारो।